देख भाई सुई हिल रही है। नहीं भाई, हिल तो नहीं रही अभी। देख भाई जब तक ते ये सुई नहीं हिलेगी ना तेरी मोटरसाइकिल रिपेयर नहीं हो सकती। और ये रिपेयर होगी यूट्यूब से देख देख के। जा 3 दिन बाद आइयो। अच्छा भाई, बना 3 दिन बाद आऊंगा, बना देना। हाँ बेफिक्र हो जा, टेंशन ना ले। उस्ताद माने मेरी मोटरसाइकिल ते चेक कर यार, स्टार्ट नहीं हो रही। देख भाई तेरी मोटरसाइकिल बनने वाली तो नहीं है, लेकिन हाँ अगर तू इसके ऊपर पैसे लगा लेता है तो ये चलने के काबिल हो जाएगी। अब तो सोच ले 3-4 दिन। अच्छा भाई ठीक है, फिर मैं कुछ करता हूँ। माने भाई मैंने मोटरसाइकिल पे इतने पैसे भी लगा दिए यार, फिर भी मेरी मोटरसाइकिल सही नहीं हुई यार। वैसे यार मर्जी है यार, आपने हमसे नहीं बनवाई यार मोटरसाइकिल। ये देखो।